उरुंदा बहुत अच्छे है लोग हैं। जो बंदा दिल से खाना बनाता है बिजनेस के लिए, जो दिल से कुछ जो भी काम करता है ना, वो तो अच्छा ही होगा। वो उरुंदा दिल से खाना बनाता है तो इसलिए इतना टेस्ट होता है। हम पहले बार आए हैं, असम से आए हैं। असम से इनको मिलने के लिए, स्पेशल इनको मिलने के लिए हावड़ा रुक गए हैं आज। इनका वीडियो बहुत देखे हैं, खाना के बारे में सुने हैं, लेकिन खा के देखे बहुत अच्छे हैं। वेज खाना ही होता है यहाँ, नॉन वेज कुछ नहीं है। प्याज तो यहाँ देता नहीं है, और ऑर्डर वगैरह होता तो तभी हो। ये आपका पनीर गोभी गंगराज, ये 5:30 बजे मतलब पूरा कंप्लीट 12 बजे शुरू, 4:30-5 बजे। अच्छा, चना पूरी। मैं पहली बार आई हूँ, बहुत अच्छा है। नॉर्मल दुकानों से बहुत अच्छा है, प्राइस के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से बेस्ट। हाँ, दूसरे जगह भी खाए, दूसरे जगह से बहुत अच्छा है। और मैं यहाँ पे पहली बार आई हूँ, सुना तो बहुत था लेकिन कभी आए नहीं, क्योंकि संडे को ही छुट्टी मिलता है तो संडे यहाँ बंद रहता है। आज टाइम मिला के अभी आई हूँ। बहुत दिन से, लगभग 2-3 साल से। टेस्ट भी बहुत अच्छा है और तो साफ सुथरा है। कोलकाता तो ऐसे ही फेवरेट जगह है सब लोगों का, अदर स्टेट से आते हैं लोग। और उरुंदा बहुत अच्छे है लोग हैं। जो बंदा दिल से खाना बनाता है वो बिजनेस के लिए, जो दिल से कुछ जो भी काम करता है ना, वो तो अच्छा ही होगा। वो उरुंदा दिल से खाना बनाता है तो इसलिए इतना टेस्ट होता है। डिफरेंट सेम ही है, बट स्पेशल तो कुछ है ही। क्या भर भर के बटर दिया, घी दिया, पनीर भी ठीक ठाक है, खिचड़ी, पकौड़ भाजा, आलू भाजा, जो बंगाली ओरिजिनल बंगाली रेसिपी है ना, तो ये तो बहुत अच्छा है। दिल से खबर बनाता है लोग उरुंदा, तो इसलिए तो खबर अच्छा ही होगा। चलिए, हर स्टेट में जहाँ कोलकाता के प्राइस सबसे लो है, खाने पीने के मामले सब सब कुछ, होटल या रहने के लिए, खाने के लिए सब कुछ अच्छा है, कोई चिंता नहीं। আজকে ফার্স্ট টাইম আসছি স্কুল থেকে মেয়েকে নিয়ে, আসার সুযোগ হয় ওঠা না সত্যি কথা বলতে, তো এসে খাওয়ার ইচ্ছা ছিল অনেকদিন, তো আসলাম, ভালো লাগে। পিওর ভেজ, আর দাম অনুযায়ী খাবার তো সত্যি ভীষণ ভালো। আপনারাও আসুন, সত্যি খুব ভালো লাগবে। পোলাও, বাটার রাইস। আমি পেলে বার আয়ে আসাম সে আয়ে হ্যাঁ আসাম সে इनको मिलने के लिए, स्पेशल इनको मिलने के लिए हावड़ा रुक गए हैं आज। इनका वीडियो बहुत देखे हैं, खाना के बारे में भी सुने हैं, लेकिन खा के देखे बहुत अच्छे हैं। हावड़ा में रुके हुए हैं होटल में, हावड़ा से यहाँ स्पेशली खाने के लिए आए। लेके आया खाने के लिए से। মার্কেটে ওই 25 টাকা 20 টাকা 30 টাকা দামের কেনা চাটনি ব্যবহার করি না। এই ধনেপাতা যদি 400 টাকা কিলো হয় ধনেপাতারই চাটনি হবে, আদারওয়াইজ অন্য কোনো চাটনি হবে। শখ ছিল যে একদিন আমি যাবো, ওই আসলাম। আরে বাপ রে, আমাকে দেখো। থ্যাংক ইউ। জয়ষ্ঠী মোদী হরিদিকি বয়রা কাবাব চিনির গুঁড়ো। জয় মাতারা, জয় মাতারা। আমার নাম হচ্ছে জয় মাতারা, আর দোকান হচ্ছে ডেকার্স লেন চিত্তবাবুর গলি নামে বিখ্যাত, ভীষণ ফেমাস চিত্তবাবুর দোকান। আজকের নয়, প্রায় 75 ইয়ার্স চলছে ওনার দোকান, আজকে বহু পুরনো দোকান ওনাদের। তো ওই গলিতেই আমার দোকান, জয় মাতারার দোকান। দোকানে যেগুলো পাবেন, পিওর ভেজ পাওয়ার পাবেন, তার মধ্যে আছে মিক্স ভেজ, বাটার পনির, মটর পনির, চানা পনির, যেগুলো চেঞ্জ করা হয় প্রত্যেক দিন। আজকের মেনু হচ্ছে পনির ভর্তা, ফুলকপি গন্ধরাজ, আলু 65, পনির বাটার মশলা, চানা পনির, পালংকন পনির, নবরত্নকারী, ডালমাখানি, আর বেগুন সুন্দরী, গোবিন্দভোগ চালের খিচুড়ি, আর হচ্ছে পোলাও আছে, আর তার সাথে সাথে খিচুড়িতে আছেই রুটি আছে, মানে তন্দুরি আছে, কুলচা আছে। কোই ভি আইটেম খাইয়েগা, 2-3টো আইটেম ছোড়কে কুছ ভি খাইয়েগা, 42 রুপিস মানে পার প্লেট 42,000 টাকা, 42,000 টাকা করে পার প্লেট। যেটা তন্দুরির সাথে মটর পনির আছে, মিক্সড পনির আছে, পনির ভর্তা আছে, চানা পনির আছে, ডালমাখানি আছে, যেটা দিয়েই খাবেন। আর তিনটে জিনিস একটু একটু দাম বেশি, 5টা টাকা দাম বেশি, সেটা হচ্ছে ফুলকপি গন্ধরাজ, আলু, পনির বাটার মশলা, আর হচ্ছে পালংকন পনির। আমি বাংলাদেশ থেকে এসেছি, আসলে আপনাদের এই ব্লগারদের ভিডিও দেখেই এই খিচুড়িটা খাওয়ার লোভ আমার অনেক দিনের, যার কারণে আমি ওই খিচুড়ি আর বেগুন সুন্দরী লোভে এখানে এসেছি। এক্সপেকটেশন যা ছিল, এক্সপেকটেশনের থেকে ভালো।
না অবশ্যই আলাদা মনে হচ্ছে, কারণ হচ্ছে এখানে খিচুড়ির মধ্যে প্রচুর জিনিস দেখতে পাচ্ছি, যেরকম পনির, এটা আমাদের দেশের খিচুড়িতে হয় না, আমাদের দেশে এরকম এই পানি পানি খিচুড়ি হয়, এটাকে বলে হচ্ছে লাটকা খিচুড়ি, কিন্তু সেটার টেস্টের সাথে এটার টেস্ট মানে অনেকাংশেই ডিফারেন্ট, এখানে ডিফারেন্ট টাইপের খিচুড়ি, একদম ডিফারেন্ট, কারণ অনেক ধরনের ইনগ্রিডিয়েন্ট যেগুলো দেওয়া হয় আমাদের দেশে আসলে দেওয়া হয় না। প্রাইসের সাথে কোয়ালিটির সাথে কম্পেয়ার করলে বলবো যে খুবই রিজনেবল এবং খুবই চিপ আসলে এই রেটে, মানে আমরা আমাদের অভিজ্ঞতায় বলি, আমরা আমাদের দেশে যা খাই এই 50 টাকায় এই জিনিস আমাদের দেশে কখনোই সম্ভব না। অবশ্যই সাজেস্ট করতে চাই যে কলকাতায় আসলে সে যে যে দেশেরই হোক, কলকাতায় আসলে অবশ্যই যেন এখানে চৌরুন্দার খিচুড়িটা খায়। बहुत ही बढ़िया रहता है ये खिचड़ी, ऐसा कुछ रहता है इसमें, ड्राई फ्रूट रहता है बहुत बढ़िया सा, और इसमें बहुत पनीर भी रहता है। तो टेस्ट करते हैं अभी गर्मा गर्म है, टेस्ट करते हैं। खिचड़ी होता है ना बहुत ही अच्छा होता है यहाँ का। ये पनीर का सब्जी लिया था, नॉर्मल पनीर टेस्ट करते पहले। ये गंधराज पनीर बहुत अच्छा लगा इनका फेमस। ये बैंगन भाजी है, इसको बैंगन सुंदरी कहा जाता है, इनके साथ खिचड़ी के साथ ट्राई करते हैं। खिचड़ी के अंदर जो पनीर है बहुत सॉफ्ट है, बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आलू भाजी भी दिया जाता है, आलू भाजी के साथ ट्राई करते हैं। हार्ट शेप पापड़ ट्राई करते उसके साथ। बहुत टेस्टी है, बहुत अच्छा लग रहा है, मसालेदार नहीं है, बहुत लाइट खिचड़ी है, बहुत अच्छा लग रहा है। गोविंदभोग चावल से बनाया जाता है इसको, पता नहीं इसको और जगह में क्या कहते हैं, मतलब वेस्ट बंगाल में इसको गोविंदभोग राइस कहा जाता है। बहुत सही है भाई ये वाला प्लेटर, और प्राइस भी बहुत रिजनेबल है, 110-120 के अंदर ही है पूरा सब प्लेटर, तो कि बहुत रिजनेबल है, बहुत अच्छा है, सही है बहुत।